दोस्तों, अगर आप अपने बैथिंग एक्सपीरियंस को नेक्स्ट लेवल पे ले जाना चाहते हो तो दिस इज द राइट डिवाइस फॉर इट। ये है क्रॉम्पटन का सोलेरियम रेंज में आने वाला केयर वाला गीजर, जो कि जिसको वाटर हीटर भी बोलते हैं। ये 15 लीटर वाला मॉडल है जिसमें आपको बहुत सारे एडवांस सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं। इसके साथ साथ इसमें कोरोजन रेजिस्टेंट टैंक मिलता है। इसके साथ साथ इसमें आपको 8 बार की प्रेशर की क्षमता मिलती है और भी ढेर सारे फीचर्स हैं। हम इस वीडियो में इसका संपूर्ण एक रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे कि क्या ये गीजर आपको लेना चाहिए कि नहीं, और मार्केट में आने वाले और गीजर से क्या इसमें डिफरेंट है। प्राइस है इसका 8,500 रुपये। लेट्स स्टार्ट द रिव्यू। दोस्तों, अगर आपको ये गीजर खरीदना हो तो यहाँ पर एक एरो आता है, उस एरो पर क्लिक करके नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट इसका लिंक मिल जाएगा। इसके और बाकी जो रेंज है सोलेरियम रेंज की, वो भी आपको लिंक्स मिल जाएंगी, वहाँ से आप जाके खरीद सकते हैं अमेजोन या फ्लिपकार्ट पर क्लिक करके। थोड़ा सा ड्यूरेबिलिटी की बात करते हैं तो इसमें आपको रस्ट प्रूफ प्लास्टिक बॉडी मिलती है जो ड्यूरेबिलिटी एंड लॉन्जिविटी को बढ़ाती है, और जो वॉल माउंटिंग किट है ना, वो भी आपको बॉक्स में मिल जाती है। बॉक्स में और क्या क्या मिलता है वो आपको बता दूं। तो जब मैंने बॉक्स को ओपन किया तो इसमें आपको सब फर्स्ट ऑफ ऑल कनेक्टिंग वाले पाइप्स मिल जाते हैं जो कि आप अपने प्लम्बिंग सिस्टम में कनेक्ट करेंगे। इसके बाद वॉल माउंटिंग सिस्टम मिल जाता है, फास्टनर्स मिल जाते हैं, एंड यूजर मैनुअल, वारंटी कार्ड एंड द मेन यूनिट इटसेल्फ, आपको सभी चीज़ें देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ फ्री इंस्टॉलेशन भी मिलेगी, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। आपको जल्दी ही कॉल कर देंगे क्रॉम्पटन वाले और आपके घर पर लगा के चले जाएंगे, उसमें आपको कोई समस्या नहीं रहने वाली है। ये तो होगी इनबॉक्स एक्सेसरीज की बात, लेकिन इसमें ना बहुत सारे फीचर्स भी हैं। उन फीचर्स के बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों, ये पहला गीजर मैं देख रहा हूँ जिसमें आपको मल्टीपल मोड्स मिल जाते हैं। इसमें सबसे पहले आपको एक मिलता है हाइजीन मोड। दैट हाइजीन मोड इंश्योर्स रिफ्रेशिंग एंड जर्म फ्री बाथ, और ये इनोवेटिव टेक्नोलॉजी डॉक्टर्स के द्वारा सर्टिफाइड है। इसके अलावा इसमें एक बेबी मोड मिल जाता है। बेबी मोड बेसिकली मीन्स लाइक आपके बेबी को जितने डिग्री सेंटीग्रेड की वाटर की गर्म पानी की जरूरत है ना, ये उस हिसाब से इंश्योर करता है कि बेबी की स्किन के हिसाब से ज़्यादा पानी को गर्म ना करे और उतना ही करे जितने बेबी को ज़रूरत है। फॉर यू लिटिल गर्ल्स दिस फीचर इज जस्ट सो अमेजिंग। कभी सुना है कि गर्म पानी से नहाने से डैंड्रफ हो जाता है? भाई मैंने बहुत सुना है, आई डोंट बिलीव इट, बट हो सकता है होता हो। लेकिन जो भी है, आपके बालों के लिए अगर बहुत ज़्यादा गर्म पानी यूज़ करोगे तो आई थिंक इट इज़ हार्मफुल। वैसे तो गर्म पानी यूज़ करना ही हार्मफुल है, लेकिन बात यह है कि आपके बालों के लिए वो ज़्यादा हार्मफुल होता है। तो कितना टेम्परेचर आपको अपने बालों के लिए चाहिए वो भी इसमें आपको मिल जाएगा। इसमें एक हेयर मोड भी मिलता है, हेयर केयर में वाला मोड। तो आप जितना हेयर पर कर दोगे, जितने आपके बालों को जरूरत है ना, उतना गर्म पानी निकलेगा। ये सारे ये जो तीनों मोड है ना, दिस इज़ न्यू टू दिस सेगमेंट आई थिंक, और मुझे बहुत अच्छे लगे कि आप बस एक नॉब घुमा के, एलईडी नॉब है, उस एलईडी नॉब को घुमा के आप इंश्योर कर सकते हो कि आपको किस टेम्परेचर में पानी चाहिए। एक्चुअली टेम्परेचर वाले तो नॉब हर गीजर मिल जाते हैं, लेकिन एक केयर के हिसाब से लाइक बेबी केयर में तक टेम्परेचर का पानी चाहिए, हाइजीन पे इतना चाहिए, एंड हेयर के लिए इतना चाहिए। ये तीनों मोड्स आपके इनोवेशन को बहुत नेक्स्ट लेवल तक ले जाते हैं, जो कि मुझे बहुत पसंद आया। दोस्तों, सेफ्टी के मामले में भी ये पीछे नहीं है। इसमें आपको 3 लेवल के एडवांस सेफ्टी फीचर्स मिलते हैं, जिसमें से पहला है कैपिलरी थर्मोस्टेट, दूसरा है ऑटोमेटिक थर्मोस्टेट, कट आउट एंड मल्टी फंक्शनल वाल्व। इन तीनों का मतलब बेसिकली मीन ये है कि जब भी पानी गर्म हो जाएगा तो ऑटोमेटिक इलेक्ट्रिसिटी को कट आउट कर देगा। टेम्परेचर जब पानी मतलब खाली चलेगा तो खाली भी नहीं चलेगा, जैसे पानी टंकी में खत्म हो जाएगा तो इसमें वो कट आउट कर देगा। ये सारे फीचर्स हैं और ये अच्छे हैं, ये लगभग हर में होते हैं। इसमें भी है, ऐसा कुछ नहीं कि इसमें ये फीचर नहीं है। इसमें भी सेफ्टी को बहुत मद्देनजर रख के ही बनाया गया है। इसके अलावा ये इलेक्ट्रिक शॉक्स को भी प्रिवेंट करता है इन फीचर्स के जरिए, विच इज ऑल्सो वेरी गुड थिंग। दोस्तों, लेट्स टॉक अबाउट ग्लास लाइन टैंक एंड द 5 स्टार रेटिंग ऑफ दिस गीजर। दोस्तों, इसमें आपको एक एडवांस्ड ग्लास लाइन कोटेड टैंक्स मिलता है जो कि 3 लेवल की सेफ्टी के साथ एनहेंस्ड है। ये ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाता है ऑब्वियसली, एंड एक्सीलेंट कोरोजन रेजिस्टेंट देता है। इसके साथ साथ इसमें 5 स्टार की रेटिंग मिलती है, जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे भी लिखा हुआ है। ये 5 स्टार की रेटिंग आपके एनर्जी एफिशिएंसी के साथ साथ मतलब कम बिजली को लेके पानी ज़्यादा गर्म करती है, एंड एट दी एंड आपके इलेक्ट्रिसिटी बिल्स को रिड्यूस करती है। तो ये फीचर भी जरूरी है, इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से सर्टिफाइड है, तो दैट्स अ वेरी गुड थिंग अबाउट इट। दोस्तों, लेट्स टॉक अबाउट वारंटी। इसमें आपको 7 साल की वारंटी मिलती है टैंक पे, 3 साल की वारंटी मिलती है हीटिंग एलिमेंट पे, और 2 साल की वारंटी मिलती है ओवरऑल प्रोडक्ट पे। बट यू कैन एक्सटेंड दैट वारंटी अप टू 5 years बाय यूजिंग गो वारंटी। गो वारंटी इज अ वारंटी एक्सटेंशन सर्विस, जो आपकी वारंटी को 2 साल की तो 5 साल तक कर देंगे, एंड 5 साल तक आपको कोई भी दिक्कत आती है, यू जस्ट हैव टू कॉल गो वारंटी। इसे 100-200 रुपये वाली सस्ती वारंटी मत समझना, ये बहुत ज़्यादा हाई क्लास वारंटी है जो आफ्टर सेल सर्विस ध्यान देती है। आफ्टर सेल सर्विस पे जैसे 5,000
4,000 से ज़्यादा रिव्यूज़ है इसके, जिसकी 4.9 से ज़्यादा की रेटिंग है। तो ऑब्वियसली ये आफ्टर सेल सर्विस पे बहुत ज़्यादा ध्यान देती है। यू कैन चेक आउट गो वारंटी इन द डिस्क्रिप्शन फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। दोस्तों इसमें आपको सिंगल वेल टैंक मिलता है और मैग्नीशियम एनोड वाली प्रोटेक्शन भी मिलती है। तो सारे लेटेस्ट फीचर्स इस गीजर में दिए गए हैं एंड आई रियली रिकमेंड दिस गीजर। मैंने जब इसे लगाया तो आई थिंक करीबन 15-16 मिनट में ये पानी गर्म कर दिया था और इतना 15 लीटर पानी 2 लोगों के लिए काफ़ी होता था। अगर एक इंसान को नहाना है तो आई थिंक 10 मिनट्स आर मोर देन इनफ टू टेक अ बाथ विद दिस गीज़र। मतलब गीज़र के साथ तो नहीं, लेकिन हाँ गीज़र में पानी इतना गर्म हो जाएगा 10 मिनट में ही कि आप इजीली आराम से नहा सकते हो। मैं 6 फुट 2 इंच का इंसान हूँ, ये तो ऑब्वियसली पानी ज़्यादा चाहिए होता है, बट फिर भी 10 मिनट में मैं इजीली इससे नहा पाया। एंड जो नॉब है ना, तो जब LED लाइट जलती है दैट्स लुक्स जस्ट सो अमेजिंग। सो यू कैन गो फॉर इट इफ़ यू वांट। मेरे हिसाब से तो बिल्कुल सही गीज़र है, आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। जो उषा का एक्वाबॉडी जो हमने रिव्यू किया था रिसेंटली, उससे ये थोड़ा सा महंगा है एंड आई थिंक दैट इंक्लूड्स लाइक थोड़े से मोड़ आ जाते हैं, तो थोड़ा सा ये बेटर ही है। मैं इसको सजेस्ट करूँगा उससे ऊपर, क्योंकि इसमें आपको थोड़ा सा ये फीचर्स एक्स्ट्रा मिल रहे हैं। बाकी तो लगभग पानी तो सेम ही गर्म होगा, ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आप थोड़े 500 रुपये बचाना चाहते हैं तो यू कैन गो फॉर उषा एक्वाबॉडी ऑल्सो। दोनों की लिंक में डिस्क्रिप्शन डालता हूँ। अलग अलग लीटर्स के साइज के ऑप्शन में आता है, यू कैन चेक देम ऑल आउट। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइज। अगर आपके कुछ सवाल हो तो आप X, थ्रेड्स, इंस्टाग्राम एंड व्हाट्सएप पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एंड 24 घंटे के अंदर आपके सवालों का जवाब मैं आप तक पहुंचा दूंगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइज। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हिट लाइक, गेट सब्सक्राइब एंड चेक आउट अदर वीडियोस ऑल्सो। थैंक यू वेरी मच।